जैसे कि कई लोग हमारे पास रहते हैं आसपास, तो उनको खांसी बहुत तेज होती है ना, तो क्या वो भी कोरोना वायरस में आ सकता है और उनसे कैसे बचें? तो ये बात समझना जरूरी है कि हर एक खांसी कोरोना वायरस नहीं है। कोरोना वायरस एक नया वायरस है और इसलिए इसके जो लक्षण है उसमें दो तीन चीजें समझना बहुत जरूरी है। एक तो ये कि इसके साथ बुखार, खांसी के साथ बुखार, जुकाम, गले में खराश और सूखी खांसी होती है। शरीर में दर्दें भी हो सकती हैं, लेकिन ये आम वायरल फीवर के भी लक्षण हैं। इसलिए इसके साथ दो चीजें अभी हमारे जो वायरस हमारे देश में है उसमें जुड़ जाती हैं, और एक ये है कि पिछले 14 दिन में अगर आप किसी ऐसे देश से आए हैं, विदेश से आए हैं जहां पे कोरोना वायरस का एपिडेमिक हो रहा है, या आप किसी ऐसे पेशेंट के संपर्क में आए हैं जो लेबोरेटरी कंफर्म कोरोना वायरस केस है, तभी आपको जो बुखार खांसी है हम समझ सकते हैं कि ये इसका शक हो सकता है कि कोरोना वायरस के कारण है। अगर किसी को वैसे खांसी हो रही है और वो कहीं विदेश नहीं गया है या किसी ऐसे पेशेंट के संपर्क में नहीं आया है, तो ये आम खांसी है, आम जो मौसम के साथ जुकाम नजला होता है वही है। इसमें कोई घबराने की बात नहीं, पैनिक करने की बात नहीं है। आप अपने आम जो इलाज करते हैं वही करें और उसी से आप ठीक हो जाएंगे।